आया है दिल्ली में भूकंप के झटके, तो अब हम पूछते हैं किस किस को फील हुआ। ठीक है आओ ना इधर, आपको कैसे फील हुआ ये बताओ। मेरे को दिखा दियो, मुझे पता नहीं वो बहुत तेज से झटका आया, हमारा पूरा बेड ऐसे हिल गया। ये मेरे को कह रही है कि ज्योति आपने क्यों बेड हिलाया। बाबू को लेके एकदम से गेट के बाहर गई, फिर हम लोगों ने मतलब हुआ कि ऐसे ही बेड हिल रहा होगा, फिर हम लोग बाहर गए गेट के बाहर, तो हम लोगों ने नीचे देखा सारे लोग आ चुके थे और वो कुछ तेज तेज भौंक रहे थे।